हेलो दोस्तों, राधे राधे दोस्तों आज हमारे पास एक नोकिया सेट आया है। उसका चार्जिंग जैक डालना है। जैक को निकालते हैं इसकी। भाई फटाफट से आयरन की मदद से पांचों प्रोब को अच्छे से साफ करेंगे, जैसे कहीं कोई पॉइंट आपस में टच ना हो। और नया जैक फटाफट से डालते हैं इसमें और चार्जिंग चेक करते हैं फिर इसकी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नया जैक लगा दिया है इसमें। फटाफट से हल्का सा हीट देके चार्जिंग पोर्ट को बैठालते हैं अच्छे से। देखिए दोस्तों, हमारा चार्जिंग पोर्ट अच्छे से बैठ गया है। अभी आयरन की मदद से अच्छे से सोल्ड करेंगे चारों प्रोब को, जिससे हमारा जैक उखड़े ना। हमारा जैक अच्छे से फिट हो गया। अभी पांचों प्रोब को अच्छे से सोल्ड करेंगे। देखिए दोस्तों, चार्जिंग लगा के चेक करते हैं शर्ट के लिए। ये दोस्तों चार्जिंग हमारी आ गई है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे दोस्तों।